मालवा बर्डलाइफ चैनल ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ सारे ही ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ बहुत बहुत स्वागत है ਤੇ सारे छोटे ਤੇ ਵੱਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ बहुत महत्वपूर्ण है। सारे ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਦੇਖਿਓ, ਸਕਿਪ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਕਰਿਓ। बहुत ही खुशी ਦੀਆਂ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ सारे ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੌਬ ਲੈਣ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਖਾਸ ਕਰ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ P++B ਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪਬ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁਣ ਭਰਤੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਬਦਲਾਅ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਫਾਇਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਫਾਇਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦੱਸੂਗਾ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੱਬ ਕੇ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਖਬਰ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਸੁਝਾਅ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਓ ਇਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਵੋ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਸਾਰੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਸਬ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ 1 ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 31 ਜੁਲਾਈ ਤੱਕ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਕੱਲ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਮ ਦੇ 7 ਵਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਪਡੇਟ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ ਕਿ ਸਕੋਰ ਕੋਡ ਜਿਹੜੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਰਕਸ ਕਹਿ ਦਿੰਨੇ ਆ ਸਬ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਦੇ, ਉਹ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸੀ ਲੌਗਇਨ ਆਈਡੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ। ਬਟ ਰਾਤ ਦੇ 12 ਵਜੇ ਇਹ ਕੁਝ ਤਕਨੀਕੀ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੋਰ ਕੋਡ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਚੱਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਸ ਦਾ ਕਾਰਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਮਿਲਣ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਵੀ ਕੁਝ ਤਕਨੀਕੀ ਕਾਰਨਾਂ ਸੀ, ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਪੂਰੇ ਅਪਲੋਡ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦਾ ਪਾਵ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੱਲ ਦੀ ਸਵੇਰ ਤੱਕ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁਆਰ ਤੋਂ ਸਕੋਰ ਕੋਡ ਸ਼ੋ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਵੇਗਾ ਜਿਹੜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਲਦੀ ਹੀ ਇਸ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਵਾਂਗੇ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਪ੍ਰੈਸ ਰੱਖੋ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂਗਾ ਦੋਸਤੋ, ਵੈਬਸਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੈਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਅੱਜ ਵੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਵੈਬਸਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਰਕ ਕਰਨ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਘਟ ਗਈ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਵੀਡੀਓ ਪਾਈ ਸੀ, ਵੇਖ ਲੈਣ ਕਿਵੇਂ ਸਕੋਰ ਕੋਡ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇਗੀ। ਹੁਣ ਪਹਿਲਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ, ਪਹਿਲਾ ਹੈਗਾ ਸ਼ਿਫਟ ਬੇਸ ਬੈਨੀਫਿਟ। ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਕਾਫੀ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਸਬ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਤੇ ਕਨਸਟੇਬਲ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਸ਼ਿਫਟ ਬੇਸ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ, ਹਨਾ ਜੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਕੱਲ ਆਪਣਾ ਸਕੋਰ ਕੋਡ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਦਾ ਮੈਂ ਸਕੋਰ ਕੋਡ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੋਵੇਂ ਨੰਬਰ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦਆਊਟ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਇੱਕ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਵਿਦ। ਕੱਲੇ ਇੱਕ ਹੀ ਪੇਪਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸੇ ਸੀ, ਦੋਵਾਂ ਪੇਪਰਾਂ ਦੇ, ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਕੁਆਲੀਫਾਈਂਗ ਏ ਦਾ ਵੀ ਤੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ ਮੇਨ ਐਂਟਰੈਂਸ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਣਾ 800 ਨੰਬਰ ਦਾ ਪੇਪਰ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਕਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੇ ਆ ਤੇ ਉਸ ਦੀ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਕਸ ਬੰਦੇ ਆ, ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ, ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਐਵਰੇਜ ਕੱਢੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਐਡ ਕੀਤੇ 30-30 40-40 ਨੰਬਰ ਐਡ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡੇ 500 ਨੰਬਰ ਹੈ ਤਾਂ 530 ਵੀ ਮਿਲੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ 540 ਵੀ ਮਿਲੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ 560 ਵੀ ਮਿਲੇ ਆ। ਉਸਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਸ ਬੇਸ ਤੇ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਬਟ ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਬਹੁਤ ਹੋਇਆ। ਬੱਚੇ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਡਾ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਇੰਨੇ ਤੱਕ, ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਨੁਮਾਨ ਲਾਇਆ ਸੀ ਸਾਡੇ 500 ਨੰਬਰ ਆਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਨੁਮਾਨ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੰਬਰ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਪੰਜਾਬੀ ਏ ਕੁਆਲੀਫਾਈਂਗ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਮਾਰਕਸ ਆਏ, ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੇ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਡ ਹੋਏ ਨੰਬਰ। ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਦੋ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਨਸਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋਣੇ ਆ ਜੇ ਤੱਕ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਨੰਬਰ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਥੋੜੇ ਨੰਬਰਾਂ ਕਰਕੇ ਕਈ ਵਾਰ ਪੇਪਰ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ, ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਟ੍ਰਾਇਲ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲੈਣਗੇ। ਬਟ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਪੇਪਰ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 6-650 ਜਾਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਜਾਂ ਕਨਸਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੱਧ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘਾਟਾ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਦਾਂ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਰਕਸ ਵਧਾ ਕੇ ਟ੍ਰਾਇਲ ਵਿੱਚ ਆਣਗੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੱਧ ਜਾਵੇਗਾ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਲਿਖਿਆ ਇਸ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਰਦੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਹੀ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜੇ ਉਸ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਹੀ ਦੇਣਾ ਅੱਜ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਘਬਰਾਉਣਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਜੇ ਲਿਖਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੇਗੀ ਵਰਦੀ। ਸੋ ਇਸ ਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਇਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਸ਼ਿਫਟ ਬੇਸ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਰਕਸ ਵੱਧ ਵੀ ਸਕਦੇ ਆ ਘੱਟ ਵੀ ਸਕਦੇ ਆ, ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਵੀ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੁਣ ਵਧਣਗੇ, ਕੀ ਪਤਾ ਸਕੋਰ ਕਾਰਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਤਾਂ ਪਾਣਾ ਹੋਵੇ, ਕੀ ਪਤਾ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਘਟਾਣੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੱਲ ਜਿਹੜੇ ਨੰਬਰ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਨਾ ਹੋ, ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ ਆਪਣੇ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਅੰਕ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੇ ਆ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਆਪਣੀ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਵ ਐਵਰੇਜ ਬਣ ਸਕਦੀ ਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਵੀ ਇਹ ਬੈਨੀਫਿਟ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣ, ਤੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਦੋਂ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲਈ ਬੈਠੇ ਪੇਪਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਵੀ
तो लगभग 60 या 70 के परसेंटेज आएगी। मैनू यह भी लग रहा है भी अज ऐत की इस बार बच्चों ने जोड़ा है 4 गुना या 5 गुना वो उन्होंने फिजिकल ड्राइव लैके जाने हैं, जिस हिसाब न बच्चों की एक तो हाइट नहीं इन्नी ज़्यादा हैगी, मैडिकली भी अनफिट काफ़ी वेखन मिल रहे हैं, तो दूसरी गल है कोई कोई बच्चा ही यह पुलिस आता है। सो अगला बेनीफिट दसद दोस्तों जोड़ा है रिजल्ट जोड़ा ओल्ड रिजल्ट जो ज्वाइनिंग लैटर जो देने वाले पे से हूँ पंजाब के सीएम भगवंत मान जी वालों एक अनाउंसमेंट आई सी। तुम सारे ने यह सुनी भी होनी है, वीडियो जी आई होनी है तुहाडे सामने, उस दे विच की कहा गया जिहड़ी जॉइनिंग लैटर है असी होर डिपार्टमेंट दे तां हुण वंडनी वंडने 8 तरीक नूं समारोह कीता जिहड़ा। दूसरी गल तुहाडा इहदे विच वी फायदा जे उहनां नूं अगर मैं तुहानूं एक एग्जाम्पल दित्ती सी गुरु घर लंगर खान जाने हो, जदों आपां गोल्डन टैंपल जाने लंगर उदों ही मतलब बैठन दिंदे आ जदों अंदरले बैठे खा के लंगर निकल जाते हैं, ठीक है जी। तुहाडी वारी भी उवें ही आनी है जदों हुण आ नवें बच्चों नूं PSSB वालिआं नूं या फिर किसी होर डिपार्टमेंट वाले बच्चों नूं जदों जॉइनिंग लैटर मिल गए, होर नवें बच्चे ने जिहड़े ओह पेपर भरे हुए तो उन्हां विच जाके बैठ गए मतलब जॉइनिंग लैटर लै ले, जिहड़ियां सीटां पंजाब पुलिस दे विच भरनियां सी ओह खाली हो गईआं, हुण ओह तुहाडे वर्गे भैण भरावां नूं ही मिलनी है, ठीक है जी। सो घबराना नहीं, तुसीं तुहाडी वारी आवेगी आवेगी, एक हिसाब दा लंगर है वंड रहे हैं, बस टाइम लग रहा थोड़ा जिहा, टाइम लगन करके जिहड़ियां पुरानियां भर्तियां जिहड़ियां होए सी उन्हां दा रिजल्ट हजे वंडणे आ, जिहड़े तां कांग्रेस सरकार ने लिते सी या फिर अपनी इस सरकार ने नवे नवे लिते सी पेपर, उन्हां नूं टाइम लगेगा, चैकिंग भी होंदी है, हाई कोर्ट तो अलाउ भी लेना हुंदा भी बच्चों नूं नौकरियां ते जिहड़ा रखणा जॉइनिंग लैटर दी सानूं ओह करो मतलब कि एक्सैप्ट करो। दूसरी गल है दोस्तों सितंबर अक्तूबर तक जिन्हें भी पुराने रिजल्ट सी TSS जिहड़े अपने कहिंदे इन्वेस्टिगेशन ते इंटैलीजेंसी कैडर दे ओह भी सारे क्लैरीफाई कर देने हैं, हुण जिहड़े एक होर अपडेट आई है ओह तुहानूं अगली वीडियो विच दसूंगा इन्वेस्टिगेशन नूं लैके। मैं सोचा भी इस वीडियो कवर की तो तुसीं कहिंदे पाव आउट ऑफ सिलेबस हो जाओगे, मतलब कहिंदे जिहड़े बेनीफिट दसने ओह तुहाडे रह जाणगे। सो दोस्तों हुण तुसीं घबराना नहीं, जिहड़े सालाना भर्तियां दे रिजल्ट है ओह तां तुहाडे इसे साल ही निकलिया करने हैं, जिहड़े पुराने रिजल्ट पेंडिंग पए है ओह हुण अपने सितंबर अक्तूबर दे विच तक नत्थी ला देने हैं तुसीं, ठीक है। काफ़ी तुहाडी रिकमेंडेशन आ रही थी सर सानूं पता करके दसो, असी रिपोर्टर भरावान गल की उन्होंने सीएम भगवंत मान जी के ऑफिस में सारी जानकारी प्राप्त की, तो असी भी न्यूज़ के रिलेटड एनालिसिस भी किया भी कि यह सच है भी बच्चों असी झूठ नहीं बोलना क्योंकि गुमराह नहीं करना, पेज के जरिए अपने चैनल के जरिए ही बच्चों ने विश्वास बनया एक ट्रस्ट बनया, सो आप नहीं चाहते किसी बच्चे का आप झूठ बोल के व्यूज़ लेने, ठीक है जी। सो दोस्तों ये बिल्कुल सच है, अक्तूबर तक जिन्हें भी पेंडिंग जोड़े केसिस चल रहे हैं वो तुहाडे सारयां नूं पहलां तुहानूं लाया जाएगा, दसंबर तक जो जॉइनिंग लैटर है वो पंजाब पुलिस के जिहड़े आपां 2200 जी भर्ती कढ़ी है उन्होंने नत्थी किया जाएगा, ठीक है जी। बाकी रिजल्ट वगैरह है वह तो आ ही जाएंगे एडवांस के, रिजल्ट का मतलब यही कि तुम्हें जॉइनिंग लैटर अगले महीने मिल जाने हैं, रिजल्ट का मतलब यह है भी तुम क्वालीफाई कर रहे हो, तुम्हारा जो जॉइनिंग लैटर है कभी भी आ सकता है, तुम्हारी ट्रेनिंग कभी भी शुरू हो सकती है। सो घबराने की कोई जरूरत नहीं, ठीक है जी, तुम्हें बहुत छेती जी है जी किस्मत जी जमाई है उसका फल बहुत छेती मिलना है, चाहे थोड़ी देर लग जाएगी पर जिस दिन तुहानू इस चीज़ का फल मिलिया तुसी सारियां आपदिया दुख तकलीफा भुल जाओगे, क्योंकि जो तुसी ऑफिस दे विच जाके बैठोगे या फिर अपनी ड्यूटी कर रहे होवोगे तुहानू यही माण होगा भी अज असी जिहड़े माँ प्यो पिछे मेहनत कर रहे सी असी उन्हां दा सुपना पूरा कर दिता। तुहाडा मेन काम है रिजल्ट क्वालीफाई करना, पेपर क्वालीफाई करना, ना कि तुहाडा जॉइनिंग लैटर वल ध्यान, जॉइनिंग लैटर तो मिल ही जाने, ठीक है। तुसी पेपर भरो तो जॉइनिंग लैटर तुहाडे घरे 10-15 पए होणगे। अगला बेनीफिट है दोस्तों तुहाडा एज फैक्टर, जिसनों लैके काफ़ी मतलब कि माहौल दे विच हंगामा उठा हुआ, सारे भैन भरा जिहड़े हैगे आ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो न्यूज़ दे विच डेली रिपोर्ट वेखन नूं मिलती है, तो सीएम भगवंत मान जी के ऑफिस विच भी डेली एक ना एक अर्जी पहुँचती है भी जिहड़ा एज फैक्टर है वह हुण नवीं भर्तियां जिन्नियां भी आ रही उस दे विच वादा किया जाए। दोस्तों दूसरी गल मैं तुहानूं दस देवां भी जिहड़ी पंजाब पुलिस की भर्ती होगी PSSB की कोई भी ऑफिशियल भर्तियां जिहड़ियां पिछले कई सालों तो चलदियां आ रही इक्को नोटिफिकेशन के जरिए उस दे विच कोई बदलाव नहीं वेखन नूं मिलेगा। हाँ जिहड़ियां नवीं आणगियां जिवें कि अपनी होमगार्ड की भर्ती होगी या फिर अपनी जेल वार्डर की भर्ती होगी या फिर कोई होर भर्तियां जिहड़ियां रखणगे आपदे वल्लों जिहड़ियां इह सड़क सुरक्षा फोर्स होगी, ठीक है, टूरिस्ट पुलिस जिहड़ी आनी है मैं तुहानूं दस्सी सी एक नोटिफिकेशन वह होगी, इन्हां विच जिहड़ी हैगी इह रुजगार नवां पैदा कीता अपने पंजाब दे विच, इन्हां विच जिहड़ा आप नोटिफिकेशन तैयार करना है जिहड़ा असी पंजाब दे सीएम भगवंत मान जी दी जिहड़ी कैबिनेट मिनिस्टर ने तैयार करना है उस दे विच जरूर उन्होंने सोचा होया भी असी जिहड़ी जनरल नूं भी रिलैक्सेशन वधिया देवांगे ते जिहड़ी हैगी SCBC नूं तां चलो 5 साल ते एक्स सर्विस मैं 3 साल की जी मिलती ही है रिलैक्सेशन और जनरल कोटे को ज़्यादा मेन मद्देनज़र रख के असी सारा मतलब कि कवर करा ता कि उन्होंने जोड़े सुपने सोचे हुए थे उन्होंने आप पूरे करने हैं। दूसरी गल है दोस्तों भी जोड़े पंजाब हूँ जे सालाना भर्तियां हो रही उन्होंने हूँ उन्होंने भैन भरावों ने मौका मिलना है जोड़े भैन भरा उस एज फैक्टर में आते हैं जिमें 18 से 28 तक तो अपने वह हो गए जोड़े सब अपने जनरल कोटे वाले तो बाकी 5-5 साल या 3-3 साल की रिलैक्सेशन ला लो, ठीक है।
कैटेगरी वाइज। तो दूसरी गल दोस्तों जिहड़ियां हुण नवीआं आ रहीआं उस दे विच डेफिनेटली तुहानूं मौका मिलेगा, तुसीं मेहनत तां हुण शुरू कर ही दिओ, क्योंकि कारण इह है वी जे अगर तुसीं टाइम टू टाइम मेहनत करदे रहे तां तुहानूं फल जल्दी मिल जाएगा। जिन्ना टाइम तुसीं पाओगे उन्नी लेट तुहाडी तरक्की होगी, उन्नी लेट तुसीं आपदे जिहड़ी अपनियां इच्छावां कीतीआं होईआं सी, मतलब सोचीआं होईआं सी मन दे विच, ओह पूरीआं होणगीआं, ठीक है लेट। सो इसे करके कहिंदा जिन्नी जल्दी तुसीं मेहनत करोगे उन्नी जल्दी फल मिलेगा, उन्नी जल्दी तुसीं कहिंदा पाओ आपदे आप नूं डिवेलप कर सकोगे, अपने घर बार नूं जिहड़ा वधिया बना सकोगे, माँ प्यो दा जिहड़ा रहना सहना स्टाइल वधिया कर सकोगे। इसे करके कहिंदा मेहनत मेहनत करदे रहो, होर कुछ ना सोचो, क्योंकि अजकल अपने बहुत बच्चे जिहड़े हैगे आ इंस्टाग्राम रीलां उत्ते बैठ गए ने, उह सोचदे इत्थों ही पैसा आंदा, उत्थों पैसा बिल्कुल नहीं आने वाला, तुसीं धक्के खाई कर रहे हो, उत्थे फेम ही मिलन वाला, बस थोड़ा बहुत उसका भी कोई फायदा नहीं हुंदा, कुछ क दिनों का फेम है, आने वाले सालों में इस नूं भी किसी ने पूछना नहीं, ठीक है जी। सो सारे भैन भरावां बेनती करदा हुण गोरमेंट जॉब जिहड़ा 5 सालों में लै गया नहीं तो जिहड़ा रह गया, क्योंकि उस तो बाद पछतावे ही रह जाने जां प्राइवेट जॉब रह जानी है। प्राइवेट जॉब के तुहानूं पता तुहाडे तो कोई वर्क होना नहीं, तुहाडा कहिंदा पावे एक बेस ही इहो जिहा बन गया, तुसीं मोबाइल तो बिना रह नहीं सकते, दूसरी गल ज़्यादा काम तुहाडे तो होया नहीं जाना, तीसरी गल तुहाडे तो तनखाह तुसीं उम्मीद वध करोगे, उन्हां ने तनखाह उन्नी ही देनी है जिन्ना कि तुसीं काम करोगे। कहिंदा पावे घर दे विच जदों आपां किसी नूं लगाने आ काम ते, ठीक है जी, तुहानूं पता ही है तुसीं काम वाली वगैरह जां कुछ भी लगाने हो, उन्हां दी तनखाह उन्नी सीमित ही रखदे हो। सो इसे करके मैं कहिंदा कि मेहनत करनी शुरू कर दो जे वधिया तनखाह ते वधिया जॉब लेना चाहते हो। चौथी गल दोस्तों कॉन्सटेबल का बेनीफिट हुण की होने वाला है, कॉन्सटेबल एग्जाम दे विच हुण तुहाडे नाल जिहड़ा बहुत वड्डा घाटा होया है, पंजाब पुलिस दे जिहड़े कि इस सीएम भगवंत मान जी कोल जिहड़ा एक नोटिफिकेशन डेली पहुँचता है वी साडे बच्चों के पेपर बहुत औखे आ रहे हैं, बच्चे जिहड़े हैगे रोज़ रोंदे ने घरे आ के जी पेपर दे के, जिन्हां बच्चों के हजे नहीं होए उन्होंने भी हजे रोना है जदों उन्हां नूं पता चलेगा पेपर किस लैवल ते आ रहा है। कारण की है दोस्तों इंस्टीट्यूट वाले तुहानूं सिर्फ एक उह दिंदे आ थापी दिंदे आ वी तुसीं वधिया तैयारी कीती है तुसीं करके आओगे, बट जदों बच्चा ऑन ग्राउंड बैठता है तो ग्राउंड के उसनू पता चलता भी पेपर तो जिहड़ा हैगा इसकी समझ तो भी बाहर है, मैथ जिहड़ा हैगा वह कितों कर लूगा तो जीके कितों कर लूगा, रीजनिंग करके वह खुश नहीं क्योंकि रीजनिंग के ज़्यादातर जिहड़े नवे चैप्टर ऐड हो गया उसनू इन्नी छेती समझ भी नहीं आए होने, बस गल यह इंस्टीट्यूट वाले की थापी से चल रहा है तो की पता अगला कहिंदा मेरा नंबर आ जाए, बट 100 दे विचों मैं लगभग ला लैना अंदाजा 30 या 40 नंबर जिहड़े हैगे जिहड़े आम बच्चे दे आणगे, जे वधिया पढ़िया तां उहदे 60 तक आणगे, ठीक है जी। ये आपां जिहड़ी सच गल है सच तुहाडे मूहरे रखी है, बट हुण जिहड़ी एक नवीं बेनीफिट इह आया वी एग्जाम दा जिहड़ा ऑफिशियल सिलेबस है वह हुण तुहाडा जारी किया जाएगा, उस सिलेबस तो जे कोई बाहर आ गया तो जिहड़ा कहिंदा वा बच्चे रोला उठा सकते हैं, उन्होंने आप कहा जे जारी मतलब कि सिलेबस जिहड़ा जारी होगा तो उस तो कोई बाहर भी नहीं आना सब्जेक्ट चो, मतलब कहिंदा वा जिहड़ा असी सिलेबस कढ दिता बच्चे उही रिपीट करनगे उही पढ़नगे, ये सिलेबस दे विच चेंजेस आणगियां क्योंकि पिछले कई सालों तो यही सिलेबस चलता आ रहा है, तो काफ़ी बच्चों के यही सिलेबस है जिहड़ा जुबान ते रटिया होया जिस करके भर्ती दे विच कहिंदा वा बच्चे जो जाते हैं तो परसेंटेज बिल्कुल हाई चली जाती है, जिस करके कोई आम बच्चा ही कहिंदा पावस सिलेक्ट नहीं हो पाता, जिवें अपने पिछली बार पटवारी ते होया पटवारी ते एक्साइज इंस्पैक्टर ते होया उस दे विच 92 तक परसेंटेज गई है सिलेबस जिहड़ा पुराना सी, जे अगर यही नवा हुंदा मैं कहिंदा 50 टप के दिखा दिंदे तां नाम बदल दिंदे तुसीं मेरा, ठीक है जी। इसे करके पंजाब दे सीएम भगवंत मान जी वल्लों हुण जिहड़ा ऑफिशियल सिलेबस दोवां दा कढ़िया जाणा सब इंस्पैक्टर दा वी ते कॉन्सटेबल दा वी, वह जिहड़ा हैगा उस दे विच काफ़ी चेंजेस लैके आंदियां, उस दे विच काफ़ी मतलब कहिंदा पाओ नवीआं चेंजेस, ते तुहानूं इक कैलेंडर भी देणा उन्होंने 2024 दे विच जिस दे विच सारियां पंजाब दीआं भर्तियां वी जनवरी तो लैके नवंबर तक या दसंबर तक किवें आनी है, कदों ट्रायल होने हैं, जिवें अपने इंडियन लैवल से एक कैलेंडर बनया हुआ भी कदों सेंटर लैवल दी भर्ती आनी है उवें ही पंजाब दा एक कैलेंडर आना है। सो 5 साल इस कैलेंडर का तुसीं फायदा उठाना है, फायदा यह उठाना है जिहड़ी भर्ती दी तुसीं तैयारी कर रहे हो उस भर्ती नूं तुसीं बिल्कुल अपना एक एम लैके तुरना है, मोटीवेशन बन लेनी आपकी, ठीक है जी, क्योंकि यह समा वार वार नहीं आता, 5 साल बहुत कीमती है तुहाडे लई, इस 5 साल तुसीं एक बार आपदे मोबाइलों नूं छड्ड देवो अपनी बुक्स जिहड़ियां हैगियां या फिर वधिया इंस्टीट्यूट्स दे विच अपने दाखिला लै लवो, जे तुसीं एक बार भी नौकरी लग गए तुहाडा घर तर पैणा, लखां रुपए तनखाह हो रही है हुण अजकल, जल्दी तो जल्दी तुहाडे जिहड़े पे कमीशन लग रहे ने ते बहुत वधिया जिंदगी बतीत करोगे तुसीं, ते मैं हजे भी कहिंदा होर किसे डिपार्टमेंट विच ऐश नहीं जिहड़ी कि गवर्नमेंट जॉब दे विच है, ठीक है जी। सो दोस्तों बाकी जे तुहानूं वीडियो चंगी लगी तां लाइक करियो सबसक्राइब करियो ते शेयर करियो ते कमेंट सैक्शन विच अपने सुझाव जरूर दियो, जे मेरे भैन भरा लगता है भी यह जो बेनीफिट दसे है ये वाजिब नहीं है तुम गुमराह कर रहे हो, सो दोस्तों प्लीज़ परसनली मेरे नाल कमेंट सैक्शन में गल कर रही हो, तो एक एक गल तो मैं बयान दस दूंगा क्योंकि आप जी जानकारी देनी है वो बिल्कुल ऑफिशियली देनी है, बेफालतू जानकारियां देकर तुहाडे तो असं व्यूज़ लैन वाले हैं नहीं गे क्योंकि मैं खुद ऑफिशियल लग्या होया मैनू पता है भी बच्चों का की संघर्ष चल रहा हों बच्चे दिमाग में हूँ की चल रहा हों, ठीक है जी। सो दोस्तों इसे करके तुम्हें
ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹੀ ਟਾਈਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 5 ਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਨੂੰ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਓ ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਤੇ ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਵੀ ਜੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਸਕੋਰ ਕੋਡ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੁਛ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਜਾਂ ਲਿੰਕ ਵਗੈਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਬਾਕੀ ਆਪਣੇ ਪੇ ਚੈਨਲ ਉੱਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਪਿਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਸਮਝ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਿਆ ਬਾਕੀ ਜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਕਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰੋ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜਨਮ ਅਸ਼ਟਮੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਅਤੇ ਜੈ ਹਿੰਦ।